किसी भी बीमारी की आयुर्वेदिक चिकित्सा या हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयुर्वेदिक समाधान को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए जानते हैं विभिन्न प्रकार के खांसी के इलाज के बारे में। पुदीने की चाय में कुछ नमक डालकर पीने से खांसी में लाभ होता है। 20 ग्राम गेहूँ, 9 ग्राम सेंधा नमक को 1 गिलास पानी में उबालकर तिहाई पानी रहने पर छानकर पिलाने से 7 दिन में खांसी मिट जाती है। देशी घी और गुड़ आग पर गर्म करें, पिघलने पर खिलाएं। छाती पर घी और सेंधा नमक मिलाकर मालिश करें, इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। बालक को खांसी आती हो तो सीने पर सरसों के तेल की मालिश करें। श्वास हो, कफ जमा हो तो सरसों के तेल में सेंधा नमक मिलाकर मालिश करें, लाभ होगा। सर्द ऋतु में गुड़ और काले तिल के लड्डू खाने से खांसी, दमा और ब्रोंकाइटिस दूर होती है। 8 भाग अनार का छिलका, 1 भाग सेंधे नमक में पानी डालकर गोलियां बना लें। एक गोली 3 बार चूसने से खांसी ठीक हो जाता है। खांसी होने पर गर्मी में ठंडे पानी के साथ और सर्दी में गर्म पानी से नारंगी का रस पीने से लाभ होता है। पके हुए सेब का रस निकालकर मिश्री मिलाकर प्रातः पीते रहने से पुरानी खांसी में लाभ होता है। कफ युक्त खांसी हो तो अमरूद को आग में भूनकर खाने से लाभ होता है। खांसी में छोटी इलायची खाने से भी लाभ होता है। 62 ग्राम सरसों के तेल में लहसुन की एक गांठ को साफ करके उसमें पकाकर रख लें। इस तेल को सीने एवं गले पर मालिश करें। मुनक्का के साथ दिन में 3 बार लहसुन खाएं। खटाई खाना छोड़ दें। 20 बूंद लहसुन का रस अनार के शरबत में मिलाकर पिलाएं। हर प्रकार की खांसी में लाभ होता है और रात को गर्म पानी पीकर सोने से खांसी कम होती है। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।